Good morning, students. Today we were going to start chapter number 8 in EVS. Chapter name is Time to Celebrate. Celebrate मतलब मनाना. अब हम क्या क्या चीज़ें हमारी लाइफ में क्या क्या चीज़ें मनाते हैं, कौन से स्पेशल डेज वी सेलिब्रेट, वी आर गोइंग टू लर्न. सो प्लीज़ राइट द डेट ऑन द टॉप एंड स्टार्ट रीडिंग विद मी. सम डेज आर स्पेशल. अ बर्थडे इंडीड वेरी स्पेशल. ओके, बर्थडे जो हमारे होते हैं वो हमारे लिए तो सबसे स्पेशल डे कौन सा होता है, हमारा बर्थडे. अ वेडिंग इन द फैमिली इज़ ऑल्सो स्पेशल. ओके, जो स्पेशल कुछ इवेंट्स होते हैं जिनमें हम लोग बहुत अच्छे से अपने आप को वी गेट रेडी, वी सेलिब्रेट, वी डू डेकोरेशंस एंड वॉट एवरी थिंग दैट वी डू. We celebrate these special days with our family and friends. We wear new clothes, eat special food. We feel very happy on these days. Let us read how Faiz and Maninder celebrate their birthdays. Now see, this is the family of Faiz and this is the family of Maninder. They are celebrating their birthdays. See, I celebrate, Faiz is saying, I celebrate my birthday with family and friends. वो अपने birthday कैसे celebrate करता है, अपनी family and friends के साथ. Mama bakes a cake. उसकी mama जो हैं वो cake bake करती हैं and make some sandwiches and fries. Okay, so she makes sandwiches and fries for her friends. We play games like musical chairs and have lots of fun. So Faiz अपना birthday कैसे celebrate करता है, by having fun with and a small party with his friends and family. Now let's see how Maninder celebrates. This is Maninder. I go to the Gurudwara with my family in the morning. Okay, so Maninder क्या करता है, गुरुद्वारा जाता है. गुरुद्वारा is the temple where Sikh worships. Okay, गुरुद्वारा जाता है एंड वहाँ पे मॉर्निंग में अपनी फैमिली के साथ जाके वी डिस्ट्रीब्यूट स्वीट्स. वो वहाँ पे स्वीट्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं. इनवाइट माय फ्रेंड्स टू माय हाउस. माँ प्रिपेयर्स माय फेवरेट फूड, पूरी, छोले एंड हलवा. ओके, तो मम्मा क्या करती है, हलवा बनाती है, छोले पूरी बनाती है. मनिंदर अपने फ्रेंड्स को अपने घर पे इनवाइट करता है. वी ऑल्सो डू द सेम, राइट. समटाइम्स वी गो टू टेम्पल फॉर वर्शिपिंग द गॉड, सीकिंग ब्लेसिंग्स ऑफ द गॉड. देन वी टच आवर एल्डर्स फीट इन द हाउस, दे गिव्स अस ब्लेसिंग एंड देन वी स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर आवर बर्थडे पार्टी. वी इन्वाइट आवर फ्रेंड्स, वी इन्वाइट आवर फैमिली एंड वी डू अ लॉट ऑफ मस्ती एंड फन. फेस्टिवल्स. नाउ वी विल गोइंग टू लर्न द नेम एंड अबाउट सम फेस्टिवल्स. वी ऑल्सो सेलिब्रेट सम स्पेशल डेज अदर दैन बर्थडेज एंड वेडिंग्स. अब हम हमारे बर्थडे और वेडिंग्स के अलावा भी कुछ स्पेशल डेज सेलिब्रेट करते हैं. दीज आर कॉल्ड फेस्टिवल्स. पीपल ऑल ओवर द वर्ल्ड सेलिब्रेट मैनी फेस्टिवल्स. क्रिसमस, दशहरा, दिवाली, गुरपुरब एंड ईद आर सम फेस्टिवल्स वी सेलिब्रेट इन आर कंट्री. अब पूरी कंट्री में कुछ ना कुछ फेस्टिवल्स सेलिब्रेट होते हैं. हम हमारी कंट्री में क्या क्या सेलिब्रेट करते हैं, लेट्स नो. सो फर्स्ट फेस्टिवल इज क्रिसमस. We celebrate the birthday of Jesus Christ as Christmas. So Christmas के दिन किसका birthday आता है, Jesus Christ का. It is celebrated on 25th December every year. अब 25th December हर year 25th December पे हम Christmas celebrate करते हैं. People go to the church. Church क्या होता है, a place where Christians worship, sing Christmas carols, wear new clothes and eat delicious cakes. They also decorate the Christmas tree and exchange gifts. Okay, तो क्या करते हैं वो लोग, शायद जो क्रिश्चियंस होते हैं वो इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं by doing all these things. Now next is Diwali. You all know about Diwali. Diwali is the festival of lights. Okay, Diwali क्या है, Diwali lights वाला festival है. It is celebrated in the month of October or November. या तो अक्टूबर में आती है या फिर नवंबर में आती है.
People celebrate Diwali by decorating their house with candles, lights and earthen lamps called diyas. Earthen lamps, diya ko hum kya bolte hain? Earthen lamps. Some people make beautiful designs on the floor with flowers or colors. These are called rangoli. Ab aapko bhi acche se pata hai ki hum Diwali pe kya kya karte hain. In some parts of the country, people pray to Goddess Lakshmi. Okay? They burst crackers, exchange gifts and eat different types of sweets. Okay? So, alag alag sweets banate hain. खूब इन्जॉय करते हैं. तो आपको तो पता है अबाउट दिवाली. नाउ नेक्स्ट इज गुरपूरब. गुरपूरब. गुरपूरब इज सेलिब्रेटेड टू मार्क द बर्थडेज ऑफ द सिख गुरुज. गुरपूरब क्या सेलिब्रेट करता है? बर्थडेज ऑफ सिख गुरुज. देयर आर 10 सिख गुरुज. पीपल सेलिब्रेट बाय गोइंग टू गुरुद्वारा एंड प्रेइंग. वहाँ गुरुद्वारा में जाते हैं, वहाँ पे प्रे करते हैं. They take out processions. Processions मतलब झांकी. एंड सारे बहुत सारे लोग जब इकट्ठे होके एक कहीं पर जाते हैं उनको बोलते हैं हम procession. Called प्रभात फेरी. प्रभात फेरी मतलब early morning वो लोग सब round निकालते हैं. And eat लंगर और the community feast. लंगर मतलब क्या होता है? गुरुद्वारे में जो खाना होता है उसे हम लंगर बोलते हैं. Now ईद. ईद इज सेलिब्रेटेड आफ्टर फास्टिंग इन द मंथ ऑफ रमज़ान. अब जैसे एक पूरा मंथ होता है जिसका मंथ का नेम होता है रमज़ान, उस रमज़ान में पूरे मंथ में फास्टिंग करने के बाद में मुस्लिम्स क्या करते हैं? ईद सेलिब्रेट करते हैं. द सेलिब्रेशन बिगिन विद साइटिंग ऑफ द मून. जब मून दिखता है तो मून के नेक्स्ट डे मुस्लिम्स क्या करते हैं? अपना ईद सेलिब्रेट करते हैं. On Eid, people visit mosque and pray. अब mosque में कौन जाते हैं? Muslims जाते हैं pray करने के लिए. They greet each other by saying Eid Mubarak. Okay, जैसे सब लोग बोलते हैं ना Happy Diwali, Happy Holi, उसी तरीके से यहाँ पे क्या बोला जाता है? Eid Mubarak. They wear new clothes and eat a special sweet called Sevai. All right. Holi. होली इज द फेस्टिवल ऑफ कलर्स. हमें सबको पता है. पीपल प्ले विथ कलर्ड पाउडर कॉल्ड गुलाल एंड कलर्ड वाटर. दे सिंग, डांस एंड ईट अ स्पेशल स्वीट कॉल्ड गुजिया. ओके, सो दिस इज ऑल फॉर टुडेज क्लास. प्लीज़ रीड द चैप्टर 2 टाइम्स. हैव अ गुड डे.